बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों और बुजुर्गों, नाज़रीन तारे सामने अगली वीडियो के नाल हाज़र हाँ। अज तुम देख रहे हो साडा पहले भी हालांकि वीडियो मौजूद है, लेकिन इहदे असीं काफ़ी ज़्यादा चीज़ों का जिहड़ा ना वो इजाफा किया है, यानी कि शरबत नूं पहले नालों बहुत ही बेहतर और अच्छा और ज़बरदस्त बनाने वास्ते असीं फार्मूले नूं होर बेहतर कर दिता, जिहड़ा कि साडा ये हर्बल कफ शरबत सी। और हुण असीं इहदा नाम न्यू हर्बल कफ शरबत जिहड़ा ना वो रखिया है और इसके बहुत ही ज़्यादा फायदे ने, बहुत ही अच्छा रिजल्ट है, जिहड़ा कि मजीद तुहानूं मैं जिहड़ी जिहड़ी चीज़ का इहदा रिजल्ट है वो तुहानूं मैं इहदे सारा दसांगा। मैनूं उम्मीद है कि मेरे दोस्त जिहड़े सारे इस वीडियो नूं लाइक करनगे, शेयर करनगे और चैनल नूं सबसक्राइब करनगे। और जनाब ये दोस्त जिहड़ा नुस्खा है तुहाडे सामने, ये तुहानूं सारियां चीज़ां जिहड़ियां शामिल कीतियां ने वो दसने आ। जो चीज़ों को असं पहले तलड फल इस वजह तो करा लिया कि ताकि इन्हों का जोड़ा ना रिजल्ट मजीद बेहतर निकले। और इन चीज़ा जो अं शामिल की ने, सब तो पहले जनाब सब तो पहली आइटम जी है वो इन्होंने सपस्तान है 1.25 किलो। और उस तो अगली आइटम है मलट्ठी, वो भी 1.25 किलो। गुल नीलोफार 100 ग्राम, गुल गाउ ज़बान 100 ग्राम, गुल बनफशा 100 ग्राम, बरशाशा 100 ग्राम, जूफा 100 ग्राम, अंजीर 100 ग्राम, मनक्का जिन्होंने वड्डी दराख भी कहा जाता 100 ग्राम, अनाब 100 ग्राम, अगे जनाब खबाजी यानी कि तुखम खबाजी 100 ग्राम, इस तरह ही खतमी 100 ग्राम, बरगे बांसा बूटी 100 ग्राम, सॉरी खबाजी तो जी खतमी वो पाइया है, यानी कि 250-250 ग्राम। और इस तो अगे जनाब काकड़ सिंगी 100 ग्राम, गुलसुरख ईरानी वो भी 100 ग्राम, इस तो जनाब तुलसी यानी कि तुखम तुलसी के पत्ते भी शामिल कर सकते जे और उन्हें तुखम भी शामिल कर सकते जे, वो 100 ग्राम। इस तो जनाब अबरेशम, और अबरेशम ना सफा करके यानी कि उन्होंने कट के अंदर जो कीड़ा खुश्क होंगे उन्होंने कट के तो फिर अंदर शामिल किया। जिस तरह कि तुम मेरी पहलियां वीडियो देखो उन्हें मैं तुम्हें वाजह तौर पर वखरा वखरा सारा दिखाया। और इनके इस वजह तो बना रहा इन कुछ जड़ी बूटियां का इजाफा किया फार्मूले को बेहतर बनाने वास्ते। और उस तो के जनाब है आइटम सुंड 50 ग्राम, फिलफिल स्याह 50 ग्राम, फिलफिल दराज वो भी 50 ग्राम। इस तो अलावा जनाब गुलमौज वो भी 50 ग्राम, बल्कि 100 ग्राम गुलमौज। इस तो अलावा जनाब बरगे पान वो भी 100 ग्राम। तो इस तो अलावा जो चीज़ा ही होर में शामिल की ने ना, वो यह चीज़ा ने जिहड़ियां कि बरग तंबोल, एक बरग सफेदे के पत्ते। और इस तो अगे जनाब है हलीला काफिया। और इस तो अगे जनाब है कर्नफल देसी। और ये सारा फार्मूला तुसीं देखिया। इस तो बाद असीं इहदे एक आइटम होर साडी रहिंदी है, वो असीं इहदे शामिल करांगे, जिहड़ी अलहदा बसम करना पैंदा, वो है तनकार। ये हुण इन्हां चीज़ां सारियां कंप्लीट हो गई ने। और कंप्लीट करके इनू असीं पानी गर्म करने वास्ते रखा हुआ है। जिस तरह कि देखो इसके थले पानी गर्म हो रहा, बहुत ही जबरदस्त है। देखो फुल बॉयल हो रहा।
और इस गर्म गर्म पानी ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਸ਼ਾਮਲ ਕਰਨੇ ਆ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਕੁੱਟ ਕੇ ਥੋੜਾ ਗਲਫਲ ਕਰ ਲਿਆ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ। और इसी तरह से अगली आइटम जी साड़ी इन्हें भी शामिल करने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखो माशाल्लाह माशाल्लाह, देखो ज़बरदस्त उबाला भी आना शुरू हो गया, क्योंकि पानी से पहले गर्म कर लिया, बहुत ज़बरदस्त हो गया, बहुत ही आला हो गया। हम चूल्हा से बंद कर देंगे थोड़ी ही देर बाद, 2 मिनट बाद ज़्यादा तो ज़्यादा, तो बहुत ही आला हो गया। और जड़ी बूटी का रिजल्ट बहुत ज़बरदस्त निकलेगा, क्योंकि जिन्ना जड़ी बूटी का रिजल्ट अच्छा होएगा उतना ही फायदेमंद होएगा। बहुत ही ज़बरदस्त हो गया, आला हो गया। और इसमें असी कम कम हम 2 दिन जड़ा ना इनू ये भिजाया रहेगा। कल इनू दोबारा पकाई करके फिर अगले दिन इनू छानांगे, तीसरे दिन। बहुत ज़बरदस्त होया है। माशाल्लाह बिल्कुल रेडी हो गया। तीसरा दिन हो गया जड़ी बूटियां भिजियां ना, देखो बहुत सोहनी हो गई। और इनू 2-3 दफा असीं बॉयल भी किया सी। और हुण बिल्कुल रेडी हो गई। इनू असीं हुण छानने आ, छान के इहदा जिहड़ा जड़ी बूटी का मलबा है वो अलहदा करने आ। और जिहड़ा साडा जरूरत की चीज़ हैगी इहदा जिहड़ा रुब वो अलहदा करने आ, वो अलहदा करके तुहानूं दिखाने आ। फिर माशाल्लाह देखो असीं इनू जिहड़ा ना छान लिया कपड़े तो बेहतरीन छानिया, ज़बरदस्त। और इनू असीं हुण कम से कम 2 घंटे जिहड़ा ना इस तरह पिया रहेगा। आ देखो सारा जड़ी बूटियां का मलबा जिहड़ा देखो कितना ज़्यादा, एक वड्डी कढ़ाई जिहड़ी ना फुल भर गई। इनू हुण असीं जिहड़ा ना कम से कम 2 घंटे जिहड़ा ना इस तरह पिया रहेगा, ताकि इनके अंदर कोई मिट्टी का कोई ज़रात अगर होंगे तो वो नीचे बैठ जाएंगे। तो असीं हुण 2 घंटे तक इंतज़ार करने, स्टे करने, फिर तुहानूं दिखावांगे इंशाअल्लाह। हाँ जी माशाल्लाह इनू तकरीबन असीं 2 घंटे की बजाय तकरीबन कोई 8 तो 10 घंटे हो गए ने। सोचे तो कि मैं होर काम चला गया सी ते उदों दा अच्छी तरह बहुत ज़बरदस्त तरीके नाल नितर गया। इनू असीं हुण इहदा मुकत्तर अलहदा करने। बिस्मिल्लाह। देखो कि थले जाना वो गंद बैठा हुआ, लिहाजा असीं इहनूं अलहदा कर देने। और इहदे जो चीनी पा के जो असीं इहनूं पकाने आ। उबाला काफ़ी ज़ोरों से आ रहा है। माशाल्लाह देखो काफ़ी ज़्यादा पक गया। तकरीबन 4-5 उंगल जरा ना पकाई हो के नीचे चला गया। तो हुण असीं इहदे च तनकार बसम पावांगे। बिस्मिल्लाह। तकरीबन 2 ढक्कन भर के पाई दे ने। एक होर पा देने, 3 हो गए, बल्कि 4 हो गए। ਇਹਨੂੰ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਤਾਂ ਕਿ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹ ਹੱਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਠੰਡੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ।
बहुत ही वधिया तो ज़बरदस्त माशाल्लाह हो गया। और देखो कलर भी जरा बड़ा ज़बरदस्त सुर्खी माइल है। और वैसे भी काम जरा ना बच्चा अच्छा हो गया, जिस तरह ठंडा होएगा होर गाढ़ा होएगा। बहुत ही आला चीज़ है। न्यू हर्बल फार्मूला पहले भी है गए सी, लेकिन हुण असीं उहदे तो जरा ना बेहतर होर कर दिता है। और ये जरा साडे एक दोस्त ने रणजीत सिंह इंडिया वाले, और ये फार्मूला ਜਿਹੜੇ इंडिया के दोस्त होंगे उन्होंने जिन्होंने भी चाहिए होगा ये उन्होंने कोलों भी मिल जाएगा। उन्होंने नंबर तो मैं दस देना 009192783377। ये उन्होंने नंबर व्हाट्सएप पे भी है और डायरेक्ट भी है। और इसी तरह जो मेरा नंबर है 0321 48 00 429 और व्हाट्सएप पे भी है, डायरेक्ट भी है। तो सारा ये जरा मसला है पकाई वाला माशाल्लाह बहुत अच्छा हो गया। और हुण असीं चूल्हा बंद करने तो ठंडा करके पैकिंग करके तुहानूं दिखावांगे। आन लिया तुहाडे सामने। और इहनूं हुण असीं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम थोड़ा जिहा साइड ते कर दिंदे आं। वैसे तो असीं इहनूं कल दा इस तरह रखिया होया ताकि अच्छी तरह जरा ना वो भुनिया जाए। और इनू इस तरह असीं नाल इस्तेमाल करी जावांगे। और इहदे विच वैसे असीं एक बिल्कुल जिहड़ी ना 1 ग्राम के हिसाब नाल जिहड़ा ना वो टाटरी दाना लाया सी। और तकरीबन 5 चमचे बेंजोएट लाया सी। और इहनूं हुण चंद कतरे जिहड़े ना इहदे च असीं वो लाने हुंदे क्योड़े दे। तो हुण असीं इहदी पैकिंग करने आ। माशाल्लाह माशाल्लाह देखो जी साडा न्यू हर्बल कप जिहड़ा ना वो बिल्कुल रेडी हो गया। तो ये माशाल्लाह जनाब इहदे बहुत ही अच्छे फ़ायदे ने, बहुत ही ज़बरदस्त ने, जिहड़ा कि गले वास्ते भी बड़ी बेहतरीन चीज़ है। और ये छाती वास्ते भी बहुत आला चीज़ है, खांसी वास्ते बहुत वधिया चीज़ है। और छोटियां वास्ते भी वड्डियां वास्ते भी दोनों वास्ते बेहतरीन, लेडीज़ एंड जेंट्स सारे इस्तेमाल कर सकते हैं। और इनका तरीकाकार इस्तेमाल है कि 2 चम्मच शरबत दे और 1 कप गर्म पानी का खाने तो बाद इस्तेमाल करना, जदों भी करना खाने तो बाद इस्तेमाल करना है। और दिन दे विच 3 तो 4 दफ़ा इस्तेमाल किया जा सकता है। छोटे बच्चे जिहड़े ने उन्होंने 1 चम्मच तो आधा कप पानी का नीम गर्म, तो बड़ियां नूं जिहड़े ने उन्होंने 2 चम्मच 1 कप गर्म पानी का। तो लेकिन दिन च 3 तो 4 दफ़ा इस्तेमाल होएगा। और इनका छाती के हर मसले वास्ते बेहतरीन चीज़ है। गले की इन्फेक्शन वास्ते, गले की सोजिश वास्ते, खांसी वास्ते बहुत आला चीज़ है। और मैं जदों का ये फार्मूला बनाना और मैं इनू जरा कि ख़त्म नहीं कभी होने दिता। और साढ़े कोल बहुत ज़्यादा ये इस्तेमाल होंदा है और बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट होंदा इनदा। और ये साढ़े एक दोस्त है इंडिया तो रणजीत साहब, रणजीत सिंह, और वो भी ये फार्मूला जिहड़ा ना बनाते ने। ਜਿਹੜੇ दोस्त साडे इंडिया वाले ने कई कमेंट्स करते हैं कि कित्थों मिलेगा, फिर वो जनाब उन्होंने कोलों मिल जाएगा तो वो उन्होंने कोलों वो हासिल कर सकते हैं। मैं उम्मीद करना मेरे सारे दोस्तों भरावां नूं ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इन्हूं तुसीं लाइक करियो, शेयर करियो, सबसक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। इंशाअल्लाह अगली वीडियो ना फिर मिलांगे। इजाज़त, अल्लाह हाफिज़, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।